हाँ मारो, चाबी ऑन करो। जो बीच में टिक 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 मारता ना, वो वाला। हेडलाइट फिर से बंद हो गया। देखो बीच में चट चट मारता है ना, वो वाला। हाँ पता नहीं इसका क्या फॉल्ट है। वो तरफ का जो साइड है ना, उसमें एक ना डीकम्प्रेशर एक रहता है, उसका इशू है लगता है, वो ढीला होला है लगता।